इसको अथो बोलते हैं ना। हम लोग बिहार में इसको अथो बोलता है। हिंदी में क्या बोलता है मालूम नहीं। हिंदी में क्या बोलता है मालूम नहीं। क्या कहता है? मिलेगा अभी, अभी मिलेगा। अभी नहीं मिलेगा, पानी गंदा होकर मिलेगा। ओ उंगली दिए एकदम। रात को तो मिलेगा, तो ऐसा दबाना है। ये ठीक है, पानी में ठीक है। ये हम वो ठीक है। ये तो खतरा वो अली हम। अभी तो खाली है, गंदा गंदा पानी उनसे मिलेगा होगा। ये भाई होला मन शिव को हम लोग पहले जमाना था, डायरेक्ट गिर जाएगा ना। ये कुछ आया है क्या? ये रात को तो मिलेगा। अपनों को आज ही दिए देवा।